साउंड इफेक्ट्स एक ऐसी चीज है जिसकी मदद से आपकी वीडियो का लेवल यहां से यहां हो जाएगा। अब आपको किसी के डीएम में जाकर साउंड इफेक्ट्स मांगने की जरूरत नहीं है, ना ही अब आपको जरूरत है साउंड इफेक्ट्स के पैक खरीदने का, क्योंकि इस वेबसाइट से आप साउंड इफेक्ट्स जनरेट करवा सकते हैं, वो भी अपनी पसंद के। जी हाँ, इस वीडियो को सेव कर लो। वेलकम टू डे 17 ऑफ 30 वीडियोस चैलेंज। सबसे पहले आपने इस सीक्रेट वेबसाइट पर आना है। वेबसाइट पर आने के बाद साउंड इफेक्ट्स पर आपने क्लिक करना है। उसके बाद आपने अपना साउंड इफेक्ट डिस्क्राइब करना है और जनरेट पर क्लिक कर देना है। मैंने खुद इस वेबसाइट से 2 साउंड इफेक्ट्स जनरेट करवाए हैं। पहला जो साउंड है वो है टाइपिंग साउंड, और जो दूसरा साउंड है द डॉग इज बार्किंग इन द रेन। इस वेबसाइट का नाम मैंने डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया, आप वहां से देख सकते हैं। और इसी तरह की मजीद वीडियोस देखने के लिए मुझे जरूर फॉलो करें। शुक्रिया।